आज की हेडलाइन में बाबर आजम वन डे के लिए शान मसूद को नायब कैप्टन बनाने के फैसले से थे क्या लाहौर कौमी टीम नायब कैप्टन शान मसूद खेलेंगे या नहीं बाबर आजम का बड़ा बयान सामने आ गया कौमी टीम के कैप्टन बाबर आजम वन डे सीरीज के लिए नायब कैप्टन शिदाब खान की अदम मौजूदगी में शान मसूद को अपना नायब कैप्टन बनाने के फैसले से लाआल थे एक्सप्रेस न्यूज़ के मुताबिक बाबर आजम ने इस मामले पर अबूढ़ी सिलेक्शन कमेटी के एक रुकन से शिकवा भी किया है कि इस फैसले के बारे में इनसे कोई मशावरत नहीं की गई कैप्टन बाबर आजम का मौकफ है कि फैसले से पहले अगर इन्हें अतमाद में लिया जाता तो ज़्यादा मुनासब था जवाब में बाबर आजम को बताया गया कि शान में को नायब कैप्टन अनाउंस करने का हुक्म ऊपर से आया था शान को नायब कैप्टन मुकर करने के फैसला मैनेजमेंट कमेटी ने किया है दूसरी जानक पी सी बी ने वह किया है कि कैप्टन और नायब कैप्टन की तकर चेयरमैन बोर्ड का अख्तियार है शान मसूद के नायब कैप्टन की तकर्री की मंजूरी चेयरमैन क्रिकेट मैनेजमेंट कमेटी नजम सेठी ने दी थी <coughs> जरिए के मुताबिक बाबर आजम विकेट कीपर मोहम्मद रजवान को शान मसूद की जगह नायब कैप्टन बनाने के हामी हैं टेस्ट सीरीज में गैर मारी परमेंस की वजह से शान मसूद का प्लिन एलेवन में भी मुश्किल दिखाई दे रहा है इसके अलावा कौमी क्रिकेट टीम के कैप्टन बाबर आजम ने नायब कैप्टन शान मसूद को न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे इंटरनेशनल में खिलाने के हवाले से एक बड़ा बयान दे दिया कराची में वनडे सीरीज से कबल प्री मैच कॉन्फ्रेंस से खताब करते हुए कहा कि नायब कैप्टन शान मसूद को खिलाने या ना खिलाने का फैसला मैच से कबल होगा कप्तान और सिलेक्टर का एक पेज पर होना बहुत ज़रूरी है पार पर अजम ने कहा कि टेस्ट और वाइल्ड बाल क्रिकेट के लिए अलग अलग टीमें होनी चाहिए ताहम मेरा काम क्रिकेट खेलना है मुझे अपनी ज़िम्मेदारी का पता है मुतमिन करना मेरा काम नहीं इन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने वाइल्ड बाल क्रिकेट में अच्छी कारदगी का मज़ाहरा किया है हम नए साल में इसका तसलसल तो बरकरार रखना चाहते हैं हमारी कोशिश होगी कि मुसबत क्रिकेट खेलें तय्यब तार काम गुलाम ने अच्छी परफार्मेंस दी है हारस नसीम शाह मोहम्मद सनैन और शाह नजवानी की वापसी से हमारी बॉलिंग काफ़ी मज़बूत हो गई है बाबर अज़र ने कहा सरफराज अहमद ने टेस्ट सीरीज़ में उमदा कारदगी का मज़ाहरा किया इन्होंने हिम्मत नहीं हारी अपने हक़ हाँ का इंतजार किया और मौका मिलने पर अपनी अलहत साबित की एक अच्छे और असीम खिलाड़ी की यही निशानी होती है इन्होंने कहा कि सरफराज अहमद के चार साल जाया होने पर मुझे कोई पछतावा नहीं तान और सेलेक्टेड का एक पेट पर होना बहुत ज़रूरी होता है इनके दरमियान कम्युनिकेशन होनी चाहिए टेस्ट क्रिकेट और वर्ल्ड पहाड़ क्रिकेट के लिए अलग अलग टीमें होनी ज़रूरी हैं लेकिन हम अपने खिलाड़ियों की इंजरीज़ की वजह से ऐसा नहीं कर सके आज के लिए इतना ही एक फिर नई वीडियो के साथ आपकी खिदत में हाजिर होंगे उस वक्त तक अपने निशान को जा सकते हैं हाफिज